आज मैंने सारे लाइट्स फेंक दिए भाई, क्योंकि मेरे पास आई ये बहुत ही यूनिक फोन में मिलती है एक स्टूडियो ऑरा लाइट। कितनी भी खराब लाइटिंग कंडीशन हो, फोटोज एकदम बढ़िया आती है। साथ ही यहाँ पे तीनों कैमरास 50 मेगापिक्सल के हैं। जो लेंस है वो जाइस ने बनाई है। फोटोज इतने फोड़ू निकल के आते हैं कि डीएसएलआर भी बोल पड़ेगा। मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? इवन इन फोन्स को आप एक बार गिराओ या 10 बार, इन्हें कुछ नहीं होगा, क्योंकि वीवो ने इसे 42,000 टाइम्स ड्रॉप टेस्ट किया है। प्लस ये स्लिमेस्ट फोन है 5000 mAh बैटरी के साथ। और इसका ये अंडमान ब्लू कलर तो देखो, क्या कारीगरी है। और इसके छोटे भाई V30 के पीकॉक ग्रीन में कलर चेंजिंग पैनल मिलता है। और V30 Pro से तो आप जाइस स्टाइल पोर्ट्रेट्स भी निकाल सकते हो। और दोनों के साथ 80 वॉट का चार्जर साथ में आता है। आपके फोन में कितने वॉट की चार्जिंग है बताना। वैसे इसका सेल 14 मार्च से स्टार्ट हो रहा है। प्राइस पिन कमेंट में दिया है।